हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं अनुराधा नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। देख मेरी आंखों में ख्वाब किसके हैं, देख मेरी आंखों में ख्वाब किसके हैं, दिल में मेरे सुलगते तूफान किसके हैं। नहीं गुजरा कोई आज तक इस रास्ते से, नहीं गुजरा कोई आज तक इस रास्ते से, फिर ये कदमों के निशान किसके हैं, फिर ये कदमों के निशान किसके हैं।